इतना लेट क्यों आया? बोले इधर आया। हाँ थोड़ा लेट। यहाँ पे मैम, यहाँ पे वीडियो के लिए। हाँ, हम लोग इस प्ले पे पिछले 5-6 महीने से काम कर रहे हैं और प्ले को ओपन भी कर चुके हैं, लेकिन नॉट इन बॉम्बे, नॉट इन मुंबई। पहले हमने शो किए हैं कानपुर में और दिल्ली में, और लेकिन आज पहला शो मुंबई में है। नेचुरली वी आर ऑल वेरी एक्साइटेड टू, बिकॉज मुंबई ऑडियंस के सामने पहली बार हम प्ले करेंगे। रॉन्ग नंबर जिंदगी में लगते रहते हैं लोगों के, लेकिन अगर कॉमिकली उसको एक्सप्लोर किया जाए तो रॉन्ग नंबर में बहुत सारी पॉसिबिलिटीज हैं, है ना, कि आदमी अगर गलती से रॉन्ग नंबर अगर लग जाए तो वही पॉसिबिलिटी एक्सप्लोर होती है इस प्ले में। सबसे खास चीज़ ये है कि हम 5-6 बड़े पुराने दोस्त, बड़े पुराने कुलीग सब इस एक ही मंच पर हैं, एक ही प्ले में हैं, एंड इट्स अ स्प्लिट सेकेंड टाइमिंग कॉमेडी। इस तरह का ह्यूमर है इसमें, यू हैव टू बी ऑन योर टोज ऑल द टाइम, एंड इट्स अ लाफ अ मिनट रायट। सो खास चीज़ यही है कि इट्स वेरी एंटरटेनिंग एंड आई होप पीपल इन्जॉय इन मुंबई ऑल्सो। ये एक धमाल प्ले है, इतना ही कहना चाहूँगी ऑडियंस को, दिमाग घर पे रख के आइए, मस्ती करिए, लाफ आउट लाउड एंड जस्ट एन्जॉय, बिकॉज टेंशन तो वैसे भी बहुत है लाइफ में, छोड़ के आइए घर पे। और जो शादीशुदा है उनके लिए खास मैसेज है। वी हैव ऑलवेज सीन ऑल ऑफ यू ऑल मोस्टली इन कॉमेडी थिंग्स, स्पेशली यू, जाने भी दो यारो, स्टिल रिमेंबर, एंड आई गेस वी आर लुकिंग फॉरवर्ड दिस ब्यूटीफुल कॉमेडी। सो व्हाट डू यू थिंक मुंबई वाले, हाउ दे विल गिव यू आफ्टर लखनऊ एंड दिल्ली, व्हाट डू यू थिंक कैसा यहां पर? आई एम श्योर इट्स गोना बी अ फैंटास्टिक रिस्पांस हियर टू, बिकॉज़ वी हैव गॉट अ fabulous response in Kanpur and Delhi, and especially Rangshar, the audience, jab hum yahan aate na kuch energy alag hoti hai, itni positive energy yahan par hoti hai aur itna acha lagta hai, and Bombay to apni jagah yaar, apne yahan to hum log share hai, so you can always explore new things in our no, we have got a winner in our hand, it's a sure shot. Lekin iska matlab ye nahi hai ki apne ghar mein kutta bhi share hota hai, it's a very good product, we have got a winner in our hand, so we are sure that it's going to hit.
Yeah, so, I think here the script is the hero, which is very important in comedy. Yeah. So, you know, and then we just have to add to it, and we've got diggajes on stage. Absolutely. One better than the other. Sure. Everyone in the character is so much fun that I think even backstage when somebody else's scene is going on, we're still laughing, we're still enjoying, we're still with the person on stage. Yeah. That is the best part, that we enjoy ourselves still. Yeah. That is the best part of and it. And that's our producer, Rahul Butcher. He's the Rahul. In the black t-shirt, who's shy at the back. That's Kishwar in yellow. And he is the producer, Felicity. Producer Theater and the hero. Season, yeah. We call him hero. What do you think? How are you looking forward to this play here? This is a premiere in Mumbai. So what are your expectations? Solid expectations. I mean, I've come here with a lot of love and you know, passion for the city. And all the other co-actors, everybody is there from Bombay only. And I really, really am feeling home. Home away from home. Yeah. Home away from home. Yeah, but I must mention over here, hum log baki sare Mumbai ke hai, and we used to be all here for rehearsal. But he used to fly down from Delhi every week, every Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Because he obviously has his own job and his own company and his own whatever empire to take care of. But he used to come here only job in the and empire both. Yeah. So, I was trying to put it mildly, but then I said, okay, maybe I'm underselling him. I think soon we are going to see one house in Mumbai as well. Yeah. I think so. He's got many houses. He's got many houses. I already have seven. See? We already have. You see? Yeah. I already have seven. You're richer. Yeah, absolutely. Absolutely. Okay. Enjoy karo. Thank you so much. One group, all the best guys. Yeah, yeah, one group. Wrong number. Thank you. First thing,
सबकी एक्टिंग भाई, हमारे सारे दोस्त हमारे कलीग्स हैं, सबके साथ काम कर चुका हूँ। वैसे सारे कमाल के एक्टर्स हैं यहाँ पे। वैसे मतलब आपको जरूर आना पड़ेगा देखने के लिए, बिकॉज ईच वन ऑफ देम इज अ फैबुलस एक्टर, एंड सबको एक साथ इकट्ठा लाना, सो दैट्स गोना बी समथिंग समथिंग टू लुक फॉरवर्ड टू। नहीं, प्रॉब्लम हमारा ये नहीं है, प्रॉब्लम हमारे ऑडियंसेस है जो थिएटर को सपोर्ट नहीं करते। ओके, हम 400 रुपये 500 रुपये की टिकट ले लेंगे फिल्म देखने के लिए। आजकल तो मल्टीप्लेक्स में तो वो हमारा स्पेशल रिक्लाइनर सीट भी आ जाएगा, चाहे वो कितना भी बोरिंग फिल्म क्यों ना हो, लेकिन वो 1000 रुपये की सीट खरीदेंगे। लेकिन यहाँ थिएटर को सपोर्ट करने के लिए जो आपको रियल लाइफ परफॉर्मेंस मिल रही है, ऑडियंस डोंट वांट टू पे, उन लोगों को पैसे नहीं दे रहे, मतलब दे वांट टू कम फॉर फ्री, दे वांट टू सी, वही उन लोगों की मेंटालिटी कुछ ऐसी है जो उन लोगों को बदलनी चाहिए। बिकॉज इफ दे चेंज देयर मेंटालिटी, इफ दे लूज इन देयर पर्स स्ट्रिंग्स, मुझे लगता है कि यू विल गेट मोर थिएटर्स, मोर शोज, मोर प्लेज हैपनिंग, शायद ज़्यादा थिएटर हमारे बॉम्बे में या कहीं पर भी, यू नो, वील हैव मोर ऑडिटोरियम्स टू परफॉर्म। ऑडिटोरियम भी बहुत ही लिमिटेड है, यू नो, तो आई फील, आई रिक्वेस्ट ऑल द ऑडियंस हु आर वॉचिंग दिस, तो प्लीज़ कम आउट इन नंबर्स, डू सपोर्ट थिएटर, बिकॉज दिस इज़ द प्लेस वे यू गेट लाइव परफॉर्मेंसेज, जहाँ पे एक्चुअली मज़ा कुछ अलग ही होता है। फेमस का ओ यस, ये हुआ करता था जब हमारे पास मोबाइल्स नहीं हुआ करते थे, यू नो, वी हैड दोज फोन्स जहाँ पे ऐसे घुमाओ, वो जो उन दिनों में वो भी होता था, वो क्या, ब्लैंक कॉल्स भी होते थे, तो उन दिनों में रॉन्ग नंबर, ब्लैंक कॉल्स, बड़ा मज़ा आता था। हम भी कई बार ब्लैंक कॉल्स दे चुके हैं और रिसीव भी कर चुके हैं, और दूसरे तरफ वी न्यू देयर वाज अ गर्ल ब्रीदिंग ओवर देयर, कि कौन है, क्या है, कॉलेज में जाओ तो सोचते थे इनमें से, इसमें से कोई ना कोई लड़की मुझे ज़रूर पसंद करती है, उसने मुझे ब्लैंक कॉल दिया है। और हम भी वैसे ही करते थे, इफ़ यू लाइक समबडी वी टू गिव अ ब्लैंक कॉल, तो कॉलर आई डी तो था नहीं, तो वी वर ऑलवेज सेफ। आजकल कहाँ पकड़े जाते हो, यू कांट गिव अ ब्लैंक कॉल टू एनी बडी। हाँ, महेश यू ऑन द अदर साइड ऑफ द अर्थ, तेरी की नंबर सबके पास है। रॉन्ग नंबर तो मैं अब नहीं कह पाऊंगा क्योंकि मैंने शो देखा नहीं है। अब मैं अंदर जाऊंगा, शो देखूंगा, ताली मारूंगा, सीटी बजाऊंगा, फिर बाहर आके बताऊंगा कि प्ले कैसा है। ओके, चलिए। राजेश, दोस्त राजेश,
मोदी साहब हाँ भाई, मैं तो कह रहा था कि ये प्ले निपट जाए उसके बाद मैं कुछ कहूँ। अब आप लोग चाहते हैं कि बाइट दूँ, प्ले देखने से पहले मैं बाइट कैसे दूँ? हालांकि मैं, ये सारे मेरे दोस्त हैं, मेरे कंटेम्पररीज हैं, तो मुझे उम्मीद तो बहुत है इनसे और मुझे पूरा यकीन है कि मेरी उम्मीदें भराएगी और सिर्फ मेरी ही नहीं ऑडियंस की उम्मीदें भी भराएगी। बहुत अच्छे कलाकार हैं सब, काफ़ी एक्सपीरियंस है उनके पीछे और थिएटर का भी है, फिल्मों का भी है, तो उस किस्म का एक अट्रैक्शन भी है ऑडियंस के लिए, तो मेरे ख्याल से दे शुड बी वेरी सक्सेसफुल। नहीं, थिएटर का एक अपना मज़ा है, एक अपना सुरूर है, जैसे बियर का एक अलग नशा होता है और वाइन का एक अलग नशा होता है, वही चक्कर है, हर एक चीज़ का एक अपना नशा है। जिनको थिएटर का इतना शौक होता है वो शायद फिल्मों में मज़े कितने ही लेते होंगे इतना, मगर ऑफ कोर्स फिल्म इज़ मोर पेइंग डेफिनेटली। पर अब मैंने ऐसी अफवाहें सुनी है कि आजकल थिएटर इज ऑल्सो पेइंग वेल, शायद यही वजह हो सकती है मेरे कॉलीग्स ये सब कर रहे हैं आजकल। सॉरी, नहीं देखिए, अब देखिए जिस किस्म का क्राउड आज यहाँ पर है, तो इसका मतलब देर इज़ सम स्टार पावर विच इज़ अट्रैक्टिंग यू नो द थिएटर ऑडियंस ऑल्सो, विच इज़ अ वेरी गुड साइन। आज कोई कलाकार जो थिएटर से आया हुआ है, फिल्मों में भी अपना नाम कमाया है, वो अगर थिएटर फिर से करता है तो हर कोई आएगा देखने। ये बात नहीं, नहीं ऐसा मुझे कोई रॉन्ग नंबर नहीं आता, क्योंकि मैं आजकल नंबर देखता हूँ ना, अगर मेरी पहचान का नंबर तो मैं उठाता ही नहीं। पहले जमाने में सर जब फोन्स
तब मेरे पास फोन भी नहीं था। हाँ भाई जरूर देखिए प्ले, मैं भी मेहनत करके आया हूँ इतनी दूर से प्ले देखने, आप भी प्लीज़ आइए देखिए, कुछ कुछ नोट कमाएंगे हमारे आर्टिस्ट तो और अच्छे अच्छे प्लेज लेके आपके सामने पेश करेंगे। गुड लक एंड थैंक यू। वेल ऑफ कोर्स वी आर वेरी एक्साइटेड बिकॉज इस प्ले में सब इतने टैलेंटेड हैं और इतने अच्छे कलाकार हैं, सो आई कांट वेट टू वॉच इट। एक्चुअली शी इज राइट, इतने बढ़िया कलाकार जब एक जगह मिलते हैं और इतनी अमेजिंग स्क्रिप्ट होती है तो इट्स गोना बी रॉक एंड रोल टाइम। हम तो मुझे लग रहा है कि हम इतना हंसने वाले हैं कि हंसते हंसते हमारे आंसू निकल रहे हैं। जो हमारे आज करीबी हो, करीबी का तो पता नहीं बट बहुत बार ऐसा होता है कि रॉन्ग नंबर लगता है और किसी और को आपकी आवाज़ पसंद आ जाती है और बार बार रॉन्ग नंबर डायल करके बोलता है आई एम सो सॉरी फॉर बॉदरिंग यू। देखिए हैविंग डन अदर मीडियम्स ऑल्सो, मैं कहती हूँ कि थिएटर एक ऐसा मीडियम है जो इंटरेक्शन विद योर ऑडियंस इज इमीडिएट, इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन है। तो अगर चप्पलें मारनी है तो वो चप्पलें भी मार सकते हैं, फूल बरसाना है तो फूल भी बरसा सकते हैं। एक एक्टर का मेटल अगर चेक करना है तो उसे स्टेज पे खड़ा करो और फिर पता लगेगा वो कितने पानी में है। आई थिंक थिएटर इज वन ऑफ द टफेस्ट मीडियम्स बिकॉज यू आर परफॉर्मिंग लाइव, देर आर नो कट्स एट ऑल। सो हैट्स ऑफ टू ऑल द थिएटर आर्टिस्ट, आई लव थिएटर, आई लव वॉचिंग प्लेस एंड दैट इज द रीजन आई एम हियर टू सपोर्ट द राज फॉर श्योर। देखिए कोई भी आर्ट फॉर्म जो होता है वो सिर्फ अगर आपकी खुशी के लिए हो तो वो तो सही है, लेकिन उसमें से पैसे भी तो बनने चाहिए ना। तो आई फील प्लेज गोइंग कमर्शियल इज अ फैंटास्टिक थिंग, मोर एंड मोर पीपल शुड बी इनकरेज एंड आई थिंक द यंगर जनरेशन नीड्स टू बी टोल्ड दैट इट्स नॉट जस्ट द वेब ऑफ फिल्म्स और टेलीविजन, थिएटर इज अ लिविंग मीडियम एंड यू नीड टू वॉच इट। थैंक यू। सर सेंटर actually I've been invited by Tanaz and I'm really excited, she's a good friend and she wanted me to come for this play and I have actually it's been ages since I saw any play to mujhe bahut excitement hai ki ye बहुत आज एक हिलेरियस काइंड ऑफ प्ले है और इसमें कुछ कन्फ्यूजन्स हैं, कुछ रॉन्ग नंबर्स हैं जो आज हम देखने वाले हैं एंड आई एम रियली एक्साइटेड टू सी। जी ऑफकोर्स मैं बहुत फॉलो करती रही हूँ थिएटर, दिल्ली में जब मैं रहती थी तब भी जो पुराने आर्टिस्ट हैं जिनको आज भी हम देखते हैं जो थिएटर आर्टिस्ट हैं मुझे बहुत पसंद था, मैं खुद प्लेस करती थी, मैंने भी एक टाइम पे दूरदर्शन के लिए प्ले किए हैं, अपने स्कूल में बहुत इंग्लिश हिंदी प्लेस किए हैं और मतलब थिएटर का कहना उसके बारे में यही कहना है कि जो भी आर्टिस्ट थिएटर से आए हैं दे आर अमेजिंग और आज भी वो काम करते हैं उनको देख के बड़ा अच्छा लगता है और बट मंझे हुए कलाकार निकले हैं थिएटर से। तो थिएटर तो मतलब एक बेसिक है, जैसे हम लोगों के लिए क्लासिकल सीखना और उसका रियाज करना उसी तरह मुझे लगता है फिल्म स्टार्स के लिए थिएटर से निकलना और आना वो एक अलग जगह बनाते हैं। कमर्शियल वे में
I wouldn't know much about all this, but आजकल देख लो आप बहुत सारे commercial artist हैं जो theatre से ही आए हैं और वो बहुत अच्छा कर रहे हैं. उनको देख के अच्छा लगता है और पता चलता है कि ये मंझे हुए, ये सीखे हुए कलाकार हैं. उनकी एक अलग ही अपनी पहचान होती है. बिल्कुल. All the best to all of them, and I'm really excited to see all of them on the stage. और आज जो लाइव देखने का परफॉर्मेंस, जैसे हम लोग लाइव परफॉर्म करते हैं और लोगों को एक्साइटमेंट होती है, वैसे आज रॉन्ग नंबर देखने का भी मुझे बहुत आई एम रियली एक्साइटेड टू सी. एंड आज बहुत दिन के बाद मैं बैठ के थिएटर देखूंगी, मुझे इसके लिए अच्छा लगा. रॉन्ग नंबर को लेके ऐसा कुछ याद नहीं आता, लेकिन हाँ बहुत रॉन्ग नंबर्स आते थे और लेकिन उसको याद करना तो मुझे नहीं. आई डोंट रिमेंबर एनी ऑफ द इंसिडेंट्स. थैंक यू. गॉड ब्लेस. Thank you.